Now the next one, it says shown below is the graph of the quadratic polynomial. यहाँ पे हमें quadratic polynomial दिया हुआ है and you can see कि ये कहाँ से टच नहीं हो रहा है, x axis से टच नहीं हो रहा. इसका मतलब b स्क्वायर माइनस 4ac इक्वल टू 0 तो नहीं हो सकता. दो रियल रूट्स तो इसकी नहीं है, क्योंकि दो रियल रूट्स होती तो ये कहाँ से पास होके आ रहा होता, x एक्सिस से पास होके आ रहा होता. x एक्सिस को टच करता है, ठीक है. और b स्क्वायर माइनस 4ac लेस देन 0 भी नहीं है, नो सॉरी ग्रेटर देन 0 भी नहीं है, क्योंकि ग्रेटर देन 0 में हमारे पास दो रियल रूट्स होते हैं. या तो उसका ग्राफ ऐसे बनता है या तो उसका ग्राफ ऐसे बन सकता है, ठीक है. सो दिस इज नॉट देयर एज वेल. और b स्क्वायर माइनस 4ac लेस देन 0 के केस में यही होता है कि वो x एक्सिस को टच करते हुए नहीं आता. इट वुड बी फार अवे फ्रॉम x एक्सिस एंड यू वुड गेट द टू रियल रूट्स. तो हमारा ये कौन सी सिचुएशन है जिसमें हमें दो रियल रूट्स नहीं मिलते, ठीक है. इट इज b स्क्वायर माइनस 4ac इज इक्वल टू 0. सो व्हाट इज द नेचर, नो रियल रूट्स इन दिस केस.